तो ये आशीष भाई और उन्होंने 855 स्वराज जो कि 2 महीने पहले लिया था और ये न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर भी ले आए हैं दोस्तों। अभी न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर आपको बताएंगे। आशीष भाई क्या कहना चाहोगे न्यू हॉलैंड के बारे में? जैसा कि आप लोगों को कमेंट आ रहा था कि न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर लाना है, वो कितना लाए हैं, तो बताएंगे दूसरी वीडियो में। आप देखते रहिए। और दोस्तों आप कहोगे तो इन दोनों ट्रैक्टरों की टोचन करा देंगे। आपने बोला था कि 3630 न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर को लेना है तो आ गया है दोस्तों, आप देख सकते हो अपना ट्रैक्टर है। दोस्तों। इसकी और स्वराज की दोनों की टोचन देखना चाहते हो तो कमेंट में एस लिखो और हम टोचन जल्दी लाएंगे। टोचन की वीडियो लाइक करें एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करते रहे, धनाधन लाइक और कमेंट करते रहे, भाई फॉलो करें और टूचिंग करने के लिए वीडियो को गुरुवीर भाई के पास पहुंचा दीजिए भाई लोग। जय हिंद, वंदे मातरम, जय सिया राम।